दोस्तों मैं अब नाडिया के मशहूर बर्ड मार्केट में हूँ और देखो ये कितनी प्यारी प्यारी चिड़ियां हैं। ये पूरा पिंजरा मैंने लिया है, एकदम सेहतमंद और रंग बिरंगी। भाई ये लीजिए। और मैं निकल रहा हूँ। वातावरण आजादी से जीने का हक सबको है। मैंने अपने पैसों से इन पक्षियों को खरीद कर आजाद कर दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज शेयर करो दोस्तों।